ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਨਿਊਜ਼ ਟੀਵੀ 84 ਦੇ ਨਾਲ ਵੀਅਰਸ ਐਜ਼ ਯੂ ਆਲ ਨੋ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਯੰਗ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦਾ ਆਦੀ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਆਮ ਚਰਚਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਡਰੱਗ ਮਾਫੀਆ ਕਿਵੇਂ ਸਿਆਸੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰੱਗ ਮਾਫੀਆ ਨਾਲ ਸਬੰਧਾਂ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹਨ ਇਸ ਦਾ ਵੀ ਹੁਣ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਵਿਊਅਰਸ ਇਸ ਵਿਸ਼ੇ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੰਗਾਰਨ ਵਾਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਜਨਰਲ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨ ਸ਼ਸ਼ੀਕਾਂਤ ਜੀ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅਦਾਲਤੀ ਸਿਸਟਮ ਰਾਹੀਂ ਵੀ ਅਤੇ ਲੋਕ ਕਚਹਿਰੀ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਡਰੱਗ ਮਾਫੀਏ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨੇ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਬੇਨਕਾਬ ਕੀਤਾ ਸ਼ਸ਼ੀਕਾਂਤ ਜੀ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਰਾਹੀਂ ਵੀ ਉਜਾਗਰ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਜਲਦੀ ਹੀ ਇਹ ਉਸ ਤੋਂ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋਏ ਅੱਜ ਭਾਵੇਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਜਿੱਤ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸਿਆਸੀ ਮਾਹਿਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇਫੈਕਟਸ ਦੀ ਚਰਚਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਸ਼ਸ਼ੀਕਾਂਤ ਜੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰੈਸ ਰੂਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰੱਗਸ ਪ੍ਰਤੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹ ਥਾਂ ਥਾਂ 'ਤੇ ਮੀਟਿੰਗ ਸੈਮੀਨਾਰਸ ਅਤੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਇਨਕਰੇਜ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਅੱਜ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਹਨ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਸੰਬੰਧੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਸ਼ਸ਼ੀਕਾਂਤ ਜੀ ਜਵੀਰ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵੀਰ ਜੀ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਨਿਊਜ਼ ਟੀਵੀ 84 ਥਾਣਾ ਸੇ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀਰ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਡਰੱਗ ਸੰਬੰਧੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਅੱਜ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰੱਗ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਪਟੀਸ਼ਨ ਸਾਈਨ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਫਾਈਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਉਸ ਦੀ ਕੀ ਅਪਡੇਟ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ 3 ਕੇਸਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕਰਕੇ ਜੀ ਤੇ ਉਹਦੇ 2 ਕੇਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹਲਫੀਆ ਬਿਆਨ ਆਪਣਾ ਦੇ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈਗਾ ਰਿਟਨ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਸਮਾਂ ਸਮਾਂ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਸਟੈਂਡ ਔਰ ਆਪਣੀ ਸਹੂਲੀਅਤ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋਏ ਵੱਖ ਵੱਖ ਬਿਆਨ ਇਸ ਤੇ ਦਿੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਲਿਸਟ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣਾ ਇਨ ਦੀ ਫਾਰਮ ਆਫ ਅ ਸੋਨ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਸ਼ਰਤ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਆਪਣੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜੀ ਥੱਲੇ ਪੂਰੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਸੀਬੀਆਈ ਵੱਲੋਂ ਕਰਾਏ ਜੀ ਜੀ so Veer ji, when is the next date for this? When are you going to hand over this list? When are you going to provide this list to these people? I'm waiting for the order of the High Court. Ji. The next date is 1/27 of this month. ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੁਝ ਸਿਆਸੀ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਕਰੀਬ 14 ਕਰੋੜ ਦੇ ਦਾਅਵੇ ਵੀ ਠੋਕੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਤਰੀਕਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀਆਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਕਸਪੋਜ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਕਸਪੋਜ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਪੂਰੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫਾਰ ਦੀਸ ਡੀਟੇਲ ਵੀਰ ਜੀ ਹੋਪਫੁਲੀ ਵਨ ਆਫ ਦੋਸ ਡੇਜ਼ ਵੀ ਵਿਲ ਟਾਕ ਟੂ ਯੂ ਅਗੇਨ ਅਬਾਊਟ ਅਪਡੇਟਸ ਔਨ ਦੀਸ ਕੇਸਿਸ ਪਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਬਾਕੀ ਕੁਐਸਚਨਸ ਵੱਲ ਜਾਂਦੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਮੀਨਾਰਸ ਕਾਨਫਰੰਸਿਸ ਰਾਹੀਂ ਗ੍ਰੈਸ ਰੂਟ ਲੈਵਲ ਤੇ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਆਲ ਦਾ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਵੇਰਵੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿਓ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਗਰੁੱਪਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕੁਝ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਐਕਸੈਪਟ ਨਾਨ ਕਾਂਗਰਸ ਨਾਨ ਬੀਜੇਪੀ ਨਾਨ ਅਕਾਲੀ ਇਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਵੱਖ ਵੱਖ ਮਾਇਨੋਰਿਟੀ ਗਰੁੱਪਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਮੁਸਲਿਮਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਸਿੱਖ ਗਰੁੱਪਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਔਰ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਇੰਟਲੈਕਚੁਅਲਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਆ ਗਏ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਔਰ ਵੀ ਆਰ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ਿੰਗ ਵੱਖ ਵੱਖ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਵੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ਿੰਗ ਸੈਮੀਨਾਰਸ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਵਿਚਕਾਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਤੇ ਗਵਾ ਲਿੱਤੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ ਡਾਟਰਸ ਦੇ ਆਰ ਆਲਸੋ ਗਰਲਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਤਲਾਹ ਆ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਨੇ ਕੁਝ ਅਖਬਾਰਾਂ ਚ ਲੇਖ ਲਿਖੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਦੇ ਆਰ ਆਲਸੋ ਗੈਟਿੰਗ ਇਨ ਟੂ ਡਰੱਗਸ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਹੀ ਦੁਖਦਾਈ ਪਹਿਲੂ ਨਿਆ ਪਹਿਲੂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਵੀ ਜੀ ਲਾਈਕ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੋ ਲਾਈਕ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਰਿਸਪਾਂਸ ਫਰਮ ਦ ਪੀਪਲ ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਮੈਂਬਰ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਵੀ ਟਾਕਡ ਅਬਾਊਟ ਦ ਰੇਸ਼ੀਓ ਹੈਜ਼ ਅ ਵੇਜ਼ ਯੂ ਰੇਸ਼ੀਓ ਡ੍ਰਾਪਡ ਔਰ ਰੇਜ਼ ਲਾਈਕ ਵਿਦ ਇਨ ਲਾਈਕ ਲਾਸਟ ਫਿਊ ਇਅਰਸ ਦ ਰੇਸ਼ੀਓ ਸਟੇਬਲੀ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਡ੍ਰੋਪਿੰਗ ਅ ਦੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਨਾ ਤੇ ਰੇਸ਼ੀਓ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ
स्टडी दी जा रही है ना पंजाब दे विच ड्रग एडिक्शन मुंडिया दे विचकार किन्ना हैगा है, कुड़ियां जिहड़ी नवी आ रही ने उन्हां दे विचकार की हो रहा है इहदे बारे वो चुप चाप बैठे हुए है जिस तरह उन्होंने सप सुन गया है सप उन्होंने वट गया है जस्ट नॉट टेकिंग एनी एक्शन और इहदे जो सैंपल साइज होंदा है वी आर ट्राइंग टू परस्यू इट सम एनजीओज टू गो इन फॉर एन इंडिपेंडेंट स्टडी ऑन दिस पर्टिकुलर इशू। जी जी ਤੇ ਵੀਰ ਜੀ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਲਾਈਕ ਇਹਨਾਂ ਮੁੱਦਿਆਂ ਵੱਲ ਡੀਪਲੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਵਿਕਰਮਜੀਤ ਮਜੀਠ ਦੇ ਕੇਸ ਵੱਲ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਵੀ ਫਾਈਲ ਹੋਇਆ ਕੇਸ ਫੋਰ 14 ਕਰੋੜ ਦਾ, ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦਿਸ ਕੇਸ ਅਬਾਊਟ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਕਿਉਂ ਫਾਈਲ ਹੋਇਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੁਬਾਰੇ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਏਗਾ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਸਿਆਸੀ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿੱਤੇ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਦੋ ਆਈ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਕੇਅਰਫੁਲ ਨਾਟ ਟੂ ਟੇਕ ਐਨੀ ਨੇਮ ਜੀ, ਮੈਂ ਜਨਰਿਕ ਨਾਮ ਲਿੱਤੇ ਸੀ, ਪਰ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਪਿਆ ਕਿ ਇਹ ਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੌਰਨ ਨੱਸ ਕੇ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਕਾਰਵਾਈ ਹੁੰਦੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ, ਵਟਐਵਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਟ੍ਰਾਈਂਗ ਟੂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੈਟ ਦੇ ਆਰ ਆਲ ਗੁੱਡ ਇਨ ਪਬਲਿਕ ਆਈ, ਸੋ ਦੇ ਫਾਈਲ ਸਮ ਕੇਸਿਸ ਦੇ ਆਰ ਐਟ ਜਲੰਧਰ ਐਂਡ ਐਟ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ। ਜੀ ਜੀ ਤੇ ਵੀ ਜੀ, ਡੂ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੈਲ ਅਸ ਦ ਨੇਮਸ ਆਫ ਦੋਸ ਪੀਪਲ ਹੂ ਹੈਵ ਫਾਈਲਡ ਦ ਕੇਸ ਅਗੇਂਸਟ ਯੂ? The persons who have filed cases against me, they are, there's one minister of Punjab government, his name is, I think, Jalandhar da hai ga, and you know, ek OP Soni hai ga, from Amritsar, he's in Congress, and Akali da mantri hai ga, Ajit Singh Kohar, yes. Ye do bande hai ga, ide ilawa ek aur hai ga, koi Kaliya hai ga, I'm told, usne bhi kone bhi case file kita hai ga, let them file cases, I'll fight them out in the court, and it's all in the front of the people. What exactly is going on? हाँ जी जी बिल्कुल, ते वी जिस तरह कोई बंदा सच्चाई दे रस्ते चलदा है अपनी कम्युनिटी ले कोई कुछ करन दी कोशिश करदा है, इस तरह बहुत सारे लोग सामने आंदे ने जो डिस्करेज करदे ने जां फिर इस तरह दे फाइल स्टूपिड केसेस करदे, सो डोंट इवन बादर अबाउट दैट। पर वी जी लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस तरह तुहाडे कैंपेन दी बदौलत ही विक्रमजीत मजीठिया नूं भोला ड्रग केस दे विच ड्रग इनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जलंधर ने तलब किया, पर निरंजन सिंह नाम के एक अधिकारी को कलकत्ता ट्रांसफर करने का ऑर्डर जारी किया गया, भावें हाई कोर्ट ने टैंपरेरी स्टे लगा दी है, पर ओवरऑल सारा कुछ मामला उठी ठप हो गया है, तो उसे इस बारे की कहना चाहोगे? हाँ जी, ये जी मूव सी आई कॉल इट अ वेरी सिनिस्टर मूव, क्योंकि निरंजन सिंह इज अ गुड ऑफिसर, उन्होंने किया गया सी कलकत्ता ट्रांसफर किया गया सी, उससे कोई शारदा चिट फंड स्कैम है कि ही इज द ओनली पर्सन की वो जाके उन्होंने इन्वेस्टिगेट कर सकते है कि नहीं। हाई कोर्ट ने उन्होंने रैप करते हुए किया भी सी कि निरंजन की ईडी दे कोल इको ही चंगा ऑफिसर हैगा है, पर इहदे च एक होर प्रॉब्लम जिहड़ी डेवलपमेंट खड़ा हो रहा हैगा है कि निरंजन सिंह हु इज अ वेरी गुड ऑफिसर, आई एम टोल्ड आई डोंट हैव कंफर्म इन्फॉर्मेशन दैट ही इज अंडर प्रेशर टू गिव सम स्टेटमेंट सो दैट कोई पंजाब के कुछ पोलिटिकल बंदे जिहड़े हैगे ने उन्हां नूं थोड़ी रेस्पाइट मिल सके। ਨਿਰੰਜਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਤੋਂ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਹੋ, ਆਲਸੋ ਲਾਈਕ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੇ 50-60 ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਿਆਨ ਲਿੱਤੇ ਨੇ, ਵਨ ਹੀ ਇਜ਼ ਗੋਨਾ ਫਾਈਲ ਦਾ ਕੇਸ ਅਗੇਂਸਟ ਵਿਕਰਮਜੀਤ ਮਜੀਠੀਆ, ਐਂਡ ਵਾਟਸ ਦਾ ਅਪਡੇਟ ਔਨ ਦੈਟ? ਉਹਦੇ ਚ ਈਡੀ ਦਾ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਤੱਕ ਕੁਝ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਸਟੇਟਸ ਰਿਪੋਰਟ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਸੀਲ ਐਨਵਲਪਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਅਵੇਅਰ ਕਿ ਸਟੇਟਸ ਰਿਪੋਰਟ ਕੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਕਿੰਨਾ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈਗਾ, ਬਟ ਦ ਵੈਰੀ ਫੈਕਟ ਦੈਟ ਹੀ ਵਾਸ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰਡ ਆਊਟ, ਇਹ ਕੱਲੀ ਕਲਪਨਾ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤੇ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਜਾਂ ਈਵਨ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਹਿੱਲ ਗਈ ਸੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਦੁੱਖ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੇ ਨੈਚੁਰਲੀ ਕਾਂਗਰਸ ਤੇ ਯਕੀਨ ਤੇ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੋਦੀ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ ਬੀਜੇਪੀ ਨੇ ਇੱਕ ਸਟੈਂਡ ਦੇਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਡਰਗ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਫਿਰ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਚੱਪੀ ਪਾ ਲਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਦੈਟ ਅ ਮੋਸਟ ਸ਼ੌਕਿੰਗ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਆਫ ਸਟੇਟ। ਜੀ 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 ਤੇ ਵੀਰ ਜੀ, ਵੀ ਵਿਲ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਜਿਹੜਾ ਕੈਂਪੇਨ ਹੋਈ ਸੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵੀ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਵਿਕਰਮਜੀਤ ਮਜੀਠੀਆ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਦੇ ਘੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਬੈਸਟ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਸਟੇਟ ਅਵਾਰਡ ਇਨ ਰਿਨਿਊਏਬਲ ਐਨਰਜੀ ਉਸਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ?
मैं तो कहंगा जेड़ा भी होंदा हैगा वाहेगुरु जी वालों ठीक ही होंदा हैगा। बीजेपी ने मोदी ने अपने आप नूं आप ही खुद ही एक्सपोज कर दिता हैगा कि उहदी की स्टैंड हैगी पंजाब दे बारे, पंजाब दी जनता दे बारे, पंजाबियों लई किन्ना उहदे मन च प्यार हैगा, उहने अपने आप नूं आप खुद ही एक्सपोज कर दिता हैगा। जी जी तिवी जी, वन फॉलो अप क्वेश्चन टू दिस इज, दिस इज लाइक एक पासे ता जिस तरह लाइक यू नो बादल सरकार जा फिर बीजेपी वाले लीडर, जिहड़े बीजेपी लीडर सीगे ओह बादल नूं, सुखबीर बादल नूं तां पिओ नूं तां जां साले नूं ड्रग दे केस दे विच घेर नूं फिरदी सी जदों फिर ओह बॉर्डर ते जाके धरना देण लग पए सी, पर बाद च इकदम मामला ठप हो गया एंड बादल नूं पद्म भूषण अवार्ड मिल गया ते इहनूं जाके यू नो बेस्ट परफॉर्मेंस दा अवार्ड मिल गया। इह सारी की राजनीति है, व्हाट्स गोइंग ऑन एग्जैक्टली? यह सारी पोलिटिकल पोस्टरिंग हैगी है। पहले उन्होंने सोचा कि पोलिटिकल पोस्टरिंग करके नशे के खिलाफ काम गल करके मैं बीजेपी की गल कर रहा है हूं कि शायद पंजाब की जनता के विचकार अपना था बना लेन, पर इन द मीन टाइम जारी इलेक्शन आ गए जिद करके उन्होंने ये जोड़ा ड्रामा से जोड़ा पोस्टरिंग से वो विचकार ही रह गए और अपने काम के अपने गल के अपने स्टैंड के उत्ते आप ही एक्सपोज होकर आप ही फंस गए जी। जी जी वीर जी, सारे का हाफ टाइम हो गया वै, हाफ टाइम तो बाद असं थोड़े आम आदमी पार्टी बारे भी गलबात करेंगे, पर लेट्स गो लिटिल मोर इन डिटेल अबाउट दीज ड्रग्स। इस वेले पंजाब दी की हालात ने, इस वेले बच्चों के की हालात ने पंजाब दे बारे, असं चाहवे तो टीवी 84 आए सारे दर्शकों पूरे वेरवे सह जानकारी दियो कि व्हाट्स गोइंग ऑन अब न्यू जनरेशन दे विच, हुण की हो रहा है पंजाब के। जिस तरह मैं कह चुका है कि नौजवान पीढ़ी जी मुंडिया की पीढ़ी हैगी है, वह करीब करीब एक पूरी जनरेशन अस गवा चुके हैं, उन्हें एक नवी जनरेशन जी पनीरी आ रही हैगी है मुंडिया की, और ये अलावा जी कुड़िया है साड़ी बेटिया जी है साडे परिवार की कई थावां ते आ रहा है, उन्होंने उत्ते ड्रग एडिक्शन भी बहुत ज्यादा फैल रहा है। पंजाब की बस कई बार पंजाब को वेख के लगता है पंजाब की धरती हैगी इतने एक सिविलाइजेशन कदे होंदी सी मोहनजोदड़ो एंड हरप्पा, ये ना होए कि अज हजार वर्ष बाद पता लगे कि हाँ ये पंजाब की धरती है कि जिते च कोई पंजाबी होंदे सन जिहड़े रहिंदे सन बड़े सूरमा होंदे सन, कहानियां ही ना रह जान कि ये ना होए कि पंजाबी पूरी साडी जिहड़ी सिविलाइजेशन हैगी ओह ना खत्म हो जाए, ओह ना गल चढ़ जाए इन्हां दे करके, इन्हां दी एक्टिविटीज करके, नशे करके। और एक होर मैं गल कहना चाहना है कि पंजाब दे विच जिहड़े नशे फैलाए गए हैगे ने दैट इज अंडर अ प्लैंड कॉन्स्पिरेसी। जे तुसीं किसी भी मार्शल रेस नूं कंट्रोल करना चाहते हैं कि वह सारा चंगा तरीका है कि उन्होंने नशे की आदत पा दो, नशे की लत ला दो, किसे हिल नहीं सकते है बाद जरा मास्टर है उसके मूहे जिस तक एक अवारा कुत्ता बैठ जाता है उस तरह बह जाता है। सॉरी आई एम यूजिंग हार्ड वर्ड, पर कल मैं फैज में पढ़ रहा है, फैज एक उर्दू का बड़ा चंगा पोएट होया है, वो पता नहीं क्यों वो लाइना मेरे दिमाग च आ रही है ने, एक नजम लिखी थी उसका शीर्षक थी हेडिंग थी कुत्ते जी। मैं चार लाइना है सुना गया तो बिल्कुल बिल्कुल वीर जी श्योर। उन्हें लिखिया थी जिस तक मनु याद है ये गलियों के आवारा बेकार कुत्ते कि बख्शा गया जिनको जौके अदाई, जमाने की फटकार सरमाया इनका जहां भर की दुत्कार इनकी कमाई। आगे लिखता है गया ये चाहे तो दुनिया को अपना बना ले याताओं की हत्या तक चबा ले, और सारा तो इंपॉर्टेंट सेंटेंस जो हूं आ रहा है जेड़ा मनु जापता है पंजाब के लागू होता है गया कोई इनको एहसास जिल्लत दिला दे, इन्होंने जी इंसल्ट हो रही है बारे उन्होंने अवेयर कर दे, कोई इनकी सोई हुई तुम तो हिला दे। वही जापता है कोई सानू अपनी जो सा जिल्लत हो रही है साड़ी जी बेजती हो रही है सा जो बेड़ा गर्क हो रहा है, किस तरह कोई आके पंजाब की जनता को यह एहसास दिला दे जो सारे सोए पे है ने तुमनों हिला करके एक बार जगा के दे। हाँ जी जी बिल्कुल, तो वीर जी असं भी जो बाहर देशों से बैठे हुए हैं पर सानू फिर भी सानू दर्द होंदा क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे साडा पंजाब जिन्हों ने गुरुआं पीरां दी धरती समझदे सी किस तरह वो इस नशियां दे दलदल दे विच साडे जिहड़े बच्चे सीगे साडे योधे से सूरवीरां नूं किस तरह लै डुब्बिया है, इवन सोहणियां सोहणियां मटियारां इस धरती ते जम्मियां सीआं वह भी हुण इस वेले सुनण विच आया है कि आई एम नॉट श्योर इफ इट्स राइट ऑर नॉट बट आई वुड लाइक टू आस्क यू कि कहिंदे ने कि चंडीगढ़ जां मोहाली दे विच परसनल कुड़ियां दे लई ठेके खोलण जाणगे जिथे वह अपने अपने नशे जां अपनी बेवरेजेस लैके ले सकन। इज दैट ट्रू वीर जी? इस तरह अखबार दे विच आया जी, ये मैं तो समझना है कि पंजाब सरकार दी अकल दे उत्ते वट्टे पड़ गए ने, पत्थर पै गए है ने जी,
शायद इन्हों के अपने परिवार जिस तरह आंदा होगा इस तरह समझते हैं कि पंजाब की आम जनता हैगी है साड़ी जी भैन है साड़ी बेटिया है उन्होंने भी अलग पाने की कोशिश कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल वीर जी, तो वीर जी जिस तरह लाइक सुखबीर बादल वालों से बादल इन्होंने परिवार वाल हमेशा यह बयान आता कि पंजाब ड्रग्स नहीं हैगी, पंजाब ड्रग्स बाहरों आती ने जा फिर राजस्थान के बॉर्डर तो आती जा फिर पाकिस्तान के बॉर्डर तो आती है। कैन यू टेल अस लिटिल बिट अबाउट दैट, व्हाट्स लाइक व्हाट्स बिहाइंड, की थानू की लगता कितना कि ट्रूथ है इस दे पीछे? अगेन मेरी जैसे हार्ड हिटिंग लैंग्वेज होती है, मैं एक शब्द कह देंगा, यह सारी बकवास हैगी है जी। नशे ठीक है बॉर्डर तो आते हैं और बॉर्डर के उत्ते थोड़ी बहुत बीएसएफ से हैगी तो उन्होंने बंदे कुछ माड़े है उसके पिछे तो पंजाब पुलिस हैगी उसके पिछे तो पंजाब सरकार है, क्यों नहीं रोक सकती हैगी है। सिंथेटिक ड्रग्स जी है इतने ही बनती है, फार्मास्यूटिकल ड्रग्स इतने ही बनती है ने। जिस तरह दिल्ली आम आदमी पार्टी ने विकोर तौर सफलता हासिल की है, बहुत सारिया पंजाबियों वालों भी इसकी खुशी का इजहार किया जा रहा है। मुढ़ले दिनों के भी आम आदमी पार्टी जुड़े से, आम आदमी पार्टी तो पंजाबियों दी की आसा हो सकती हैं तुहाडे ख्याल दे नाल? आम आदमी पार्टी दिल्ली जो सक्सेस हुई है कि बहुत वड्डी गल है कि एक शोन की जे एक मिडिल क्लास है कि जो अपना झंडा खड़ा करके खड़े अपना झंडा रेज करके खड़े हो जाए सडनली दे कैन ब्रिंग अबाउट अ रेवोल्यूशन। उस हिसाब नाल इट्स वेरी इंपॉर्टेंट सिंगल डेवलपमेंट। पर इस नाल एक गल होर भी है कि दिल्ली की पार्टी जी है आम आदमी पार्टी दैट्स बिकम डेली सेंट्रिक। दिल्ली के मुफ्त या थोड़ी सब्सिडाइज रेट से पानी देना है, बिजली देना है, बाकी चीजा यह चीज कितों आ रही ने? पंजाब के पापड़ा नंगल जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है, वी आर सेंडिंग मेजर चंक टू दिल्ली, व्हाई वी आर नॉट गेटिंग एनीथिंग आउट ऑफ दैट? पंजाब का पानी पंजाब की बिजली दिल्ली जा रहा है, दिल्ली सेंट्रिक पार्टी होने करके उन्होंने पहला जो सियासी मकसद है दैट इज ऑन दिल्ली नॉट ऑन पंजाब। पंजाब के भी समा आ गया जब पंजाब को अपनी एक रीजनल पार्टी बनानी पड़ेगी जो कि पंजाब के अपने हितों की रखिया कर सके, उन्होंने डेवलप कर सके, उन्होंने देख सके। इस करके सारी साड़ी कोशिश हो रही है कि पंजाब के वाई शुड वी ट्राई टू क्रिएट अ रीजनल पोलिटिकल पार्टी, जिसने दिल्ली के आम आदमी पार्टी को सक्सेस मिली जी एक मैं कहना मिडिल क्लास से सक्सेस थी। वाई कांट वी डू द सेम थिंग इन पंजाब एंड लुक आफ्टर अवर ओन इंटरेस्ट, ना कि दिल्ली के ठीक है जितने है और अपनी बिजली दे, पंजाब के बिजली है नहीं सारी दिल्ली भेज दो, पंजाब के पानी है नहीं तुम वो भी दिल्ली भेज दो, सब्सिडाइज हो जाए। इट्स रोंग, इट्स अबाउट टाइम कि सानू सारिया नू एक पंजाब सेंट्रिक अपनी पंजाब की रीजनल पोलिटिकल पार्टी स्टैबलिश करनी पेगी। जी बिल्कुल, तो वीर जी बात दे तुसी केड़ी केड़ी पार्टी दे नाल इस बारे गलबात कीती है उस संपर्क कीता? जिन्ने भी मैं दस्या कि जिन्ने भी स्प्लिंटर ग्रुप्स हैगे ने नॉन कांग्रेस नॉन अकाली नॉन बीजेपी और इस तरह के जेडे हैगे ने, चाहे तुसी रीजनल कह दे हो, चाहे तुसी कह दो क्रिश्चियन हैगे ने, सिख हैगे ने, मुस्लिम हैगे ने, ऑल रिलीजियंस कंबाइंड जेडे भी ग्रुप्स हैगे ने, एनजीओज हैगे ने, अजे सारे नाल लैण दी कोशिश कर रहे हैगे ने सिर्फ पांच मुद्दियां ते। पंजाब ले पांच दा नंबर बड़ा इंपॉर्टेंट हैगा, पंजाब हैगा पांच दरिया इत्थे हैगे सन, गुरु साहब ने इत्थे पांच प्यारे साजे सन, असीं कहिंदे हैगे ने पांच तत्वां दे नाल बणे हैगे ने, सिर्फ पांच गल्लां लेके पंजाब के जो नशे के स्मगलर्स है इन्हों सारे फट के इन्हों की प्रॉपर्टी कंफिस्केट करके सरकारी खजाने च डाली जाए। हाँ जी, पंजाब के जो करप्ट पर्सन है चाहे ऑफिशियल्स है चाहे ब्यूरोक्रेट्स है चाहे पॉलिटिशियंस है इन्हों की प्रॉपर्टी सरकारी खजाने जाए, अकॉर्डिंगली टैक्स बर्डन जोड़ा है उन्होंने रिड्यूस किया जाए। साड़ी अपनी कैलकुलेशन है कि किन्ना पैसा आ सकता है कि पंजाब च अगले 20-25 वर्षों तक शायद कोई टैक्स लाने की लोड़ ही नहीं हैगी है। पंजाब की पंजाब के हर वर्ग की चाहे लेडीज है यूथ है क्रिश्चियन फार्मर्स है एनीबडी रिलीजियस माइनॉरिटीज है सारे हितों की सुरक्षा की जाए, जो कब्जे हुए है चाहे लोगों की प्रॉपर्टी से चाहे रेते चाहे कब्जे व्हाटएवर बजरी से सारे दे शुड बी रिस्टोर्ड एंड एनालाइज साडे परिवार जोड़े है बार बस्ते परिवार है उन्होंने भी समस्यावान है पांच इशू जिसे पंजाब का हर मुद्दा आ जाता है चाहे तुम कोई भी मुद्दा ले लो इन लेके अगे वध्या जाए। इस प्लेटफॉर्म से कॉमन मिनिमम अंडरस्टैंडिंग करके असं अगे वधन की कोशिश कर रहे हैं।
जी जी तो वीर जी इस तरह काफ़ी सारे साढ़े बेगुनाह बच्चे भी मारे गए से झूठे पुलिस मुकाबलों के अज भी उन्होंने फड़ोफड़ी हो रही है बाहर देशों के विचों लिया लिया के टॉर्चर किया जा रहा है कि इसको भी तुसी इस मुद्दे भी ऐड करोगे बिल्कुल जिस समय अधिकार की गल की मेरी समझदारी तक गल नहीं की असि जो गल करते हैं 84 की नस्लकुशी सिर्फ की दिल्ली च हुई थी जी वो हर थां पे हुई थी किसे नहीं हुई थी वाई कांट पंजाब गवर्नमेंट पंजाब सरकार क्यों नहीं एक अपनी सिट बना सकती है कि इस तरह के परिवार जेडे गोरखपुर तो आए सन कानपुर तो आए सन दिल्ली तो आए सन उन्होंने जेडे बछिंदे है उन्होंने जेडे अगे जनरेशन है पनीरी है पंजाब के उन्होंने स्टेटमेंट के बेसिस उ एक केस रजिस्टर करके पंजाब दे विच ही एसआईटी बननी चाहिए हैगी है ताकि जेड़ी पूरी नस्लकुशी हुई है पूरे मुल्क दे विचकार उन्हें एक प्रॉपर तरीके नाल लिता जाए ना कि सिर्फ दिल्ली दे कि दिल्ली दे जेड़े बंदे मारे गए बाकी थावां ते मारे गए उन्हां दे अधिकार नहीं सन उन्हां दे परिवार नहीं सन वी हैव टू टेक अ कॉम्प्रीहेंसिव व्यू पूरे इंडिया दे विच इत्थे नस्लकुशी हुई है कि 84 दा ते होर गल कहना चाहना कि भाजी असि पंजाबी कई बार मूर्ख हो जाते हैं कि जिस तरह आम आदमी पार्टी ने ड्राइवर टू कैन स्टैंड ऑन ड्रग्स इन पंजाब की इन्होंने कोई क्लियर स्टैंड लिता इस चीज से जी लाइक दैट रीज़न व्हाई वी आस्किंग यू बिकॉज़ काफी सारे साडे वीर भैन काफी अपनी अखा बंद करके एज अ शीप एंड पीछे तुरी जा रहे ने एंड देन वी वुड लाइक टू आस्क देम कि वी वुड लाइक टू मेक देम अवेयर ऑफ लाइक व्हाट्स गोइंग ऑन एंड आल्सो लाइक यू नो हाउ दैट दे शुड टेक द स्टैंड अबाउट देयर कम्युनिटी सन अपने स्टैंड लेना चाहिए अपनी कम्युनिटी के बारे में थोड़ा बहुत हियर एंड देयर देयर सो मेनी काफी अपने सिखां दे काफी पंजाबियों दे काफी समय तो लटकदे मसले ने चाहे पंजाब दा पानी दा मसला होवे एंड देयर सो मेनी अदर थिंग्स एज वेल सो आई एम प्रीटी श्योर कि लाइक इन अ चीजां दे which future de vich I hope ki aam aadmi party stand lave kisi cheez da and also a drug da masla jada sab to jyada situation kharab hai and then nahi te jis tarah tusi party banan ja rahe we will hopefully will all support you in that sadi koshish hegi hai sadi koshish hegi ki bhai punjab de vich apni ek insaaf party banaye mainu puri umeed hai ki ek insaaf party safalta aayegi te assi jehde gaana punana honda te begani shaadi mein abdullah diwana bhi stop tak execute जी वेल वी विश यू वेरी गुड लक फॉर दिस पार्टी एंड वी ऑल सपोर्ट यू बिकॉज सारे जो मुद्दे ने दीज आर वेरी इंपोर्टेंट टू ऑल ऑफ अस इंसानियत के नाते बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है सो थैंक यू सो मच फॉर दैट वीजी वी हैव फ्यू सैकेंड्स लेफ्ट एंड आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम टू सारी टीवी 84 के दर्शकों के रूबरू हो रहे वी वुड लाइक टू हैव अ मैसेज फ्रॉम यू गाइस टू अवर कम्युनिटी एंड अवर दर्शकों नो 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 ए मैसेज देंगे सारे इकट्ठे होकर बोलो वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह थैंक यू सो मच वीर जी फॉर योर टाइम इसी तरह असी होर भी केसिस दे उपर थाडे असी रूबरू थानू करवांदे रहांगे दर्शकां दे पर हुण असी थाडे कोल इजाजत लैणे आ वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह वाहेगुरु जी की फतेह व्यूअर्स इस नाल असी तुहाडे कोल इजाजत लैणे आ कल मिलांगे सेम टाइम सेम शो ते तद तक लई वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह